राफेल प्लेटर सिर्फ 550 रुपए का। भाई इसमें आपको मिलेगा एक इंडियन मुर्गी का बड़ा चेस्ट पीस, 2 मसाले वाली रोटियां, 1 लीटर पाकिस्तानी गोरमे और 2 बंदों की सादा रोटी, रहता सलाद बिल्कुल फ्री। हुकूमत ने ऐलान किया लाइटें बंद कर दो, जंग का खतरा है, और आवाम लाइटें बंद करके राफेल प्लेटर खाने पहुंच गई। और ये है हमारा F16 जो राफेल प्लेटर गिराता जाएगा और आपको चस्से उठवाता जाएगा। भाई फुल बारिश में भी अगर इस प्लेटर को खाने के लिए आवाम का रश लगा हुआ है तो टेस्ट बताने की जरूरत तो नहीं है। और भाई इनके तेज मसाले वाले चेस्ट और टिक्के खा के पायलट जब जहाज में बैठता है तो इंडिया के जहाज धुएं छोड़ जाते हैं। इस मसाले वाले पीस की चेस्ट उठाने के लिए भाई जब लोगों को सीट नहीं मिलती तो खड़े होके खाने लगते हैं। इस दुकान पे बढ़ता रश मुझे देख के लगता है कि अनकरीब पूरा दिल्ली यहाँ से राफेल प्लेटर खाने आएगा। जंग जीतने के बाद रश लग जाना है। मुजफ्फरगढ़ियों तुम पहले इसको ट्राई कर लो आके। 2 बंदों के लिए ये राफेल प्लेटर आपको मिलेगा शाहजी टिक्का शाह, पुरानी चुंगी नंबर 2 मुजफ्फरगढ़ में।